यहाँ एक ऐसा हॉस्पिटल रहता है जिसमें सबसे पहले मरीज को खाना खिलाते हैं और तब उसका इलाज करते हैं। तभी ये लड़की एक एक करके सभी को लाइन में लगाकर खाना देता है। तो ये लड़का इधर से देखकर अपने शरीर में सफेद रंग लगाकर लाइन में खड़ा हो जाता है। फिर इसे भी ये लड़की खाना देता है और सभी लोग खाना खा लेते। तो कुछ देर बाद वहाँ डॉक्टर आ जाता। डॉक्टर को देखकर ये लड़का चौंक जाता, लेकिन इस लड़के के साथ आगे जो होता उसे देखकर आपका होश उड़। बेटा, आज का दिन तुम्हारे लिए खुशखबरी का दिन हो सकता है, लेकिन आज कोई झूठ नहीं बोलेगा। और जिसको भी ये लगता है हनुमान जी का हाथ उनके सर पर है, केवल वही चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर से लिखेंगे। तभी ये डॉक्टर सभी मरीज को अपने जगह पर लेकर जाता और सभी मरीज से योगा करवाता। और यह लड़का योगा करने नहीं जानता तो रोने लगता।